गाइस, आज हम हैं एफ के गोट फार्म में, सॉरी FS गोट फार्म में, जहाँ पर हम इनके ओनर रफ़ायत सर से बात करते हैं। और ये रफ़ायत भाई, इसका नाम क्या है? सुल्तान। क्या नाम है? सुल्तान। सही से बताओ। सुल्तान। कितने महीने का है ये? 6। अच्छा, बहुत ही प्यारा बच्चा है। नस्ल क्या है इसकी? बर्बरी। और इसकी माँ है यहाँ? हाँ है, गुलब्बू। उसका नाम गुलब्बू है, वह हाफिजगंज है। हाफिजगंज में? अच्छा अच्छा। तो ये इसकी माँ क्या लाल थी? काली। काली। वाह वाह, अच्छा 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 बच्चा। चलो रहने दो, खाने दो। वाह। अच्छा, आप इसे बेचना चाहती हो? नहीं। अगर कोई जैसे ज़्यादा मिले तो भी? नहीं। तो शौक है आपका? हाँ। अच्छा, तो आटा मेरा ये ठीक है। तो गाइस, अब रफ़ायत भाई आपको इसे थोड़ा खोल के टहलाने वाले हैं। ठीक है भाई। तो ये दोस्तों देखिए, ये बहुत शरारती है। नहीं, जाना नहीं चाहता है। रहने दीजिए, वो जाना ही नहीं चाहता। जरा भागना।